अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 16 सितंबर और मंगल का दिन है। मंडी में गाड़ियाँ पहुंच चुकी है। दुकान वाले को माल उतार रहे हैं और रेट का आगाज़ हो गया है 65-70 रुपये से। 65-70 रुपये से माल स्टार्ट। और मज़ीद अगली वीडियो में रेट के हवाले से जानेंगे कि फ़ाइनल क्या रेट सेल हो रहे, क्या सूरत हाल रहता है आज मंडी का। मौसम भी आज माशाल्लाह बेहतर है। अगली वीडियो के इंतज़ार में रहना।